Good morning, students. Your English teacher, Happy Upadhyay, is waiting for you all in today's online class. So, welcome back in your own class, English is Fun. And let's move ahead with adjectives. In today's module, we'll know about this, that, these and those. So students, without wasting any time, let's move with today's topic. And here, we will know about some students, those who are going to tell us about this, that, these and those. Hey friends, my name is Pish and firstly, I'm going to tell you about the usage of this. This is a pencil. This is my football. This is a beautiful flower. This is a kite. This is a jar. This is a cat. This is my home. This is my book. So students, जब भी हम कोई person, place, animal या फिर thing की बात करते हैं जो हमारे near हो, near means pass हो, so we use this. जैसा कि हमने इन objects के लिए use किया है, this is a jar, this is a pencil, this is a book, this is my home, this is a football, this is a cat, this is a beautiful flower and this is a colorful kite. So now, let's know about the usage of that. That is my home. Do you know, मैंने यहाँ that क्यों use किया है? Because, ये home मुझसे दूर है. Means far है. अब क्योंकि ये far है, इसलिए मैंने यहाँ पे that use किया है. But, if वही house मेरे near होता, तो मैं that नहीं, मैं this use करता. This is my home. Because, ये मेरे near है. Means pass है. Next is, that is my school. अब मैंने यहाँ that इसलिए use किया है, because वो school मुझसे दूर है. But अगर वही school मेरे पास होता, means मेरे near होता, तो मैं उसके लिए this use करता. This is my school. That is my friend. अब क्योंकि मेरा friend मुझसे दूर खड़ा है, इसलिए मैंने उसके लिए that use किया है. But अगर वही फ्रेंड मेरे पास स्टैंड होता, means मेरे नियर स्टैंड होता, तो मैं उसके लिए this यूज करता. This is my friend. Let's take some more examples. This is an apple tree. That is a mango tree. अब हमने this उस ट्री के लिए यूज किया है, जो ट्री हमारे नियर है. Near means पास है. And that उसके लिए यूज किया है, जो ट्री हमसे दूर है, means far है. This is my pencil. That is your pencil. अब हमने यहाँ this उस pencil के लिए use किया है, जो हमारे near है, near means pass है. And that उस pencil के लिए use किया है, जो हमसे दूर है, means far है. This is my home. That is your home. Now students, let us know about the uses of these. These are pens. These are my clothes. These are balloons. These are my toys. These are red erasers. These are books. So students, हम these plural naming words के लिए use करते हैं. Plural naming words means one से ज्यादा. And हम उन्हीं naming words के लिए use करते हैं जो one से ज्यादा हो, as well as हमारे पास हो. For example, books, pens, clothes, toys, erasers and balloons, ये सारे objects one से ज्यादा है. इसलिए हमने इन सभी के लिए these use किया. These are books. These are pens. These are woolen clothes. These are my toys. These are red erasers. These are balloons. So students, आपने देखा
यहाँ पे ये सारे ऑब्जेक्ट्स मेरे पास हैं, इसलिए मैंने इनके लिए दीज यूज किया। एज वेल एज ये सारे ऑब्जेक्ट्स वन से ज्यादा हैं, इसीलिए जो भी ऑब्जेक्ट्स आपके पास हो एंड वन से ज्यादा हो उनके लिए हम दीज यूज करेंगे। नाउ स्टूडेंट्स वी विल नो अबाउट द यूजेस ऑफ दोज। दोज आर माई पेन्स, दोज आर स्वीट एप्पल्स, दोज आर माई क्लोथ्स, दोज आर स्मॉल टॉयज, दोज आर सॉफ्ट इरेजर्स। सो स्टूडेंट्स हम दोज तभी यूज करते हैं जब हम प्लूरल नेमिंग वर्ड्स की बात करते हैं। अब जैसे यहाँ पेन्स, एप्पल्स, इरेजर्स, क्लोथ्स एंड टॉयज, ये सारे ऑब्जेक्ट्स हमसे दूर हैं, एज वेल एज वन से ज्यादा है। सो स्टूडेंट्स जब भी कोई ऑब्जेक्ट वन से ज्यादा हो एज वेल एज वो आपसे दूर हो तो आपको उसके लिए दोज यूज करना है। स्टूडेंट्स टूडे इन दिस मॉड्यूल वी हैव लर्न अबाउट दिस दैट दीज एंड दोज। सो नाउ आफ्टर द एक्सप्लेनेशन इट्स टाइम टू सी व्हाट वी हैव लर्न थ्रू एमसीक्यूज। सो आवर फर्स्ट क्वेश्चन इज डैश इज अ टेम्पल, दैट इज अ टेम्पल और दिस इज अ टेम्पल। द करेक्ट आंसर विल बी दिस इज अ टेम्पल। अब हमने यहाँ दिस इसलिए यूज किया है बिकॉज ये टेम्पल हमारे नियर है, मीन्स हमारे पास है। नेक्स्ट इज डैश इज माई वॉचमैन अंकल, दैट इज माई वॉचमैन अंकल और दिस इज माई वॉचमैन अंकल। द करेक्ट आंसर विल बी दैट इज माई वॉचमैन अंकल बिकॉज वॉचमैन अंकल दूर खड़े हैं। नेक्स्ट इज दीज आर चॉकलेट्स और दोज आर चॉकलेट्स। द करेक्ट आंसर विल बी दीज आर चॉकलेट्स बिकॉज ये चॉकलेट्स वन से ज्यादा हैं एज वेल एज हमारे पास हैं। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज दीज आर बफलोस और दोज आर बफलोस। द करेक्ट आंसर इज दोज आर बफलोस। अब आप कहोगे मैम आपने दोज क्यों यूज किया है। तो स्टूडेंट्स दोज हमने इसलिए यूज किया है बिकॉज ये वन से ज्यादा है एज वेल एज हमसे दूर है। नाउ स्टूडेंट्स आफ्टर चेकिंग योर नॉलेज इट्स टाइम टू प्रैक्टिस सम क्वेश्चंस गिवन फ्रॉम योर ग्रामर बुक। सो लेट्स मूव टू प्रैक्टिस टाइम टू अटेम्प्ट द एक्सरसाइजेस गिवन ऑन पेज नंबर 35। लेट्स सी एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट्स गिवन देयर। यूज दिस और दीज विद दीज वर्ड्स। सो स्टूडेंट्स आपको क्या करना है, जो सिंगुलर दिखाई दे उसके लिए आपको दिस यूज करना है एंड जो प्लूरल दिखाई दे आपको उसके लिए दीज यूज करना है। अब यहाँ शू सिंगुलर है इसलिए यहाँ पर दिस यूज किया गया है, बट सैंडल्स प्लूरल है इसलिए यहाँ पे दीज यूज किया गया है। तो सिमिलरली आपको एग्जाम्पल्स के अकॉर्डिंग यहाँ दिस एंड दीज को फिल करना है। एंड द नेक्स्ट वन इज Rewrite these sentences using those or these. Remember to change the nouns to plural forms. Now students, आपको क्या करना है, अपने टीचर की बात ध्यान से सुननी है एज वेल एज उसे फॉलो करते जाना है। अब फर्स्ट में ही देख लो दैट चाइल्ड इज इन द बस, तो इसे rewrite करके कैसे बनाया गया है, those children are in the bus. So students, second one में मैं आपकी help करूंगी, आपको मेरी बातों को ध्यान से सुनना है and उसे note करते जाना है। तो इसका आंसर होगा कैन दोज बेबीज क्रॉल। अब बेबीज को आप बी ए बी वाई एस करके नहीं राइट करोगे, आपको इसे बी ए बी आई ई एस राइट करके प्लूरल फॉर्म में चेंज करना है। नेक्स्ट इज वानी लाइक्स दिस फ्लावर। अब इसे प्लूरल फॉर्म में चेंज करने के लिए हम इसे कुछ इस तरह राइट करेंगे वानी लाइक्स दीज फ्लावर्स। अब दिस को किस में चेंज कर देंगे हम दीज में और फ्लावर को हम फ्लावर्स में। नेक्स्ट इज आई एम वेरी फॉन्ड ऑफ दिस वेजिटेबल। तो हमें क्या करना है, अब यहाँ पे इसे प्लूरल फॉर्म में चेंज कर देना है। आई एम वेरी फॉन्ड ऑफ दीज वेजिटेबल्स, तो दिस को दीज में चेंज कर दो और वेजिटेबल को वेजिटेबल्स में। फिफ्थ इज कैन यू सी दैट काइट इन द स्काई। अब इसे प्लूरल फॉर्म में कैसे चेंज करेंगे, तो इसे हम कुछ ऐसे राइट करेंगे कैन यू सी दोज काइट्स इन द स्काई। अब दैट को हम दोज में चेंज कर देंगे एंड काइट को काइट्स में।
एंड स्काई तो एक ही होता है ना. दैट्स इट फॉर टुडे किड्स. विद दिस मॉड्यूल आई कंक्लूड द चैप्टर नेम एडजेक्टिव्स. आई होप नाउ यू विल बी एबल टू यूज एडजेक्टिव्स व्हेनेवर इट इज रिक्वायर्ड. सो टिल देन स्टे कनेक्टेड विद अस. Wear a mask, follow hygiene, maintain social distancing. Thanks for watching. See you in next video. Bye bye.